रुको जरा। हेलमेट कहाँ है रे तेरा? चल चालान कटाओ। अरे नहीं नहीं सर जी, चालान मत काटिए। साला पुलिस वाले के ऊपर बैठता है। साला पुलिस वाले साथे खेल खेलता है। अरे सर जी माफ कर दीजिए, बहुत गरीब आदमी हैं हम। अच्छा ठीक है, ठीक, जल्दी निकल यहाँ से। और अभी तो रुको। साले तू सारी बात